ये है यमन का ड्रैगन ब्लड ट्री। ये पेड़ सोकोट्रा आइलैंड में मौजूद है। इस पेड़ की खासियत यह है कि ये पेड़ 650 सालों तक जिंदा रह सकता है। इस पेड़ की लंबाई लगभग 33 से 39 फीट तक होती है। कहते हैं कि पेड़ों में भी जान होती है, लेकिन अगर किसी पेड़ को काटने से खून निकलने लगे, हालांकि साधारण पेड़ों को काटने से ऐसा नहीं होता, लेकिन इस पेड़ की छाल को काटने के बाद इसमें से लाल रंग का रेजिन निकलता है जो बिल्कुल ब्लड की तरह लगता है। स्थानीय लोग इस रेजिन को बुखार से लेकर अल्सर तक का इलाज मानते हैं। लोग इस पेड़ के रंग का इस्तेमाल अपनी चीजों को रंगने के लिए भी करते हैं। यहाँ तक कि इसमें जादुई शक्तियाँ भी बताई जाती हैं। इतनी विशेषताओं के बावजूद भी आज ये पेड़ कई चुनौतियों का सामना कर रहे हैं।